नमस्कार दोस्तों, होम मेड सॉल्यूशंस में एक बार फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, आज जिस टॉपिक पे मैं बात करने जा रही हूँ वो है खर्राटों की समस्या। खर्राटों की समस्या आजकल की जनरेशन में ऑलमोस्ट हर किसी में पाई जाती है। आई होप इस वीडियो से मैं आपकी कुछ मदद कर सकूँ और आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सके। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करें। सीधे पंखे या एसी के सामने ना सोएं। पंखे या एसी की हवा सीधे लगने पर सांस की नलियां सिकुड़ जाती हैं और खर्राटे पैदा करती हैं। नाक साफ करें। सर्दी जुकाम या फिर नाक में धूल मिट्टी जमा होने से भी सांस लेने में दिक्कत हो सकती है। सोने से पहले नाक साफ करके सोएं। बाई करवट सोएं। अपने सोने की पोजीशन बदलें। पीठ या पेट के बल सोने की बजाय बाई करवट लेकर सोने का प्रयास करें। स्मोकिंग छोड़ें। स्मोकिंग खर्राटे का सबसे बड़ा कारण हो सकती है, इसलिए खर्राटे से बचने के लिए स्मोकिंग छोड़ दें। गर्म पानी पिएं। रोजाना सोने से पहले 1 गिलास गर्म पानी पीने से सांस नली खुलती है और खर्राटों से राहत मिलती है। नमक के पानी से गरारे करें। नमक मिले गुनगुने पानी से गरारे करने से गले की नसों में होने वाली सूजन ठीक होती है और खर्राटों से राहत मिलती है। लहसुन सरसों के तेल से मालिश करें। 2 से 4 कली लहसुन को सरसों के तेल में डालकर गरम करें और इस तेल से चेस्ट की मालिश करने से सांस की रुकावट दूर होती है। ठंडी चीज़ें ना खाएं। ठंडा पानी पीने या फिर ठंडी चीज़ें खाने से गले की नसों में सिकुड़न होती है, जिसके कारण खर्राटे पैदा होते हैं, इसलिए इनसे बचें। वज़न कम करें। खर्राटों से बचने के लिए वज़न पर कंट्रोल बेहद ज़रूरी है। ज़्यादा वज़न होने से भी खर्राटों की समस्या आती है। गर्म पानी की भाप लें। रात को सोने से पहले गर्म पानी में बाम डालकर भाप लेने से सांस की नलियां खुल जाती हैं और खर्राटे नहीं आते। बीपी कंट्रोल करें। अगर ब्लड प्रेशर सामान्य से अधिक है तो इसके कारण भी खर्राटे हो सकते हैं। ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, ये था आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। आज के लिए इतना ही। मिलती हूँ नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुश रहिए, तंदुरुस्त रहिए। धन्यवाद।